एक लंबी गहरी सांस, नाक से नाभि तक, नाभि से नाक तक। अपने दोनों कानों के बीच में सीधी लाइन खींचेंगे और उसके सेंटर पॉइंट पे अपनी सोल सीट को आइडेंटिफाई करते हुए अपनी सोल रूपी ललिता देवी को वहां पे विराजमान करेंगे। जब हमारी सांस नाक से नाभि तक और नाभि से नाक तक जाती है तो हमारे प्राणों की उत्पत्ति होती है और यही प्राण हमारे अग्नि को तेज में और जल को ओज में कन्वर्ट करते हैं। इस प्रकार ये प्रक्रिया जब हमारी सांस हमारी आत्मा को छूती है और उस सांस के माध्यम से अग्नि हमारी आत्मा को छूती है और उस अग्नि के माध्यम से जब जल हमारी आत्मा को छूता है तो ये तीनों ही प्राण तेज और ओज में परिवर्तित हो जाते हैं। हर भीतर जाती हुई सांस के साथ श्रीम, हर बाहर आती हुई सांस के साथ ह्रीम, और जितनी देर ये सांस बाहर भीतर चलती है उतनी देर क्लीम। इस प्रकार श्रीम ह्रीम क्लीम के माध्यम से हमारी सांस जागृत होती है। हमारी आत्मा रूपी ललिता देवी उनके बीज मंत्र है श्री क्लीम शौ, श्री क्लीम शौ, श्री क्लीम शौ। इन बीज मंत्रों को ध्यान करते हुए हम अपने समस्त चक्रों को लब्धिकाग्र चक्र में विलीन करेंगे और सिर्फ अपने शरीर कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रिय इनको एक बिंदु के जितना मानेंगे और हमारे शरीर के बाहर जो माँ ललिता देवी विश्वात्मा रूप में श्री विष्णु के लंबिकाग्र चक्र में विराजमान है उस अखिल ब्रह्मांड को भी एक बिंदु रूप में ध्यान करेंगे और अपनी आत्मा रूपी बिंदु को उस विश्वात्मा रूपी बिंदु में विलीन करेंगे। और अपनी सांस को उस बिंदु के अंदर महसूस करेंगे। सांस आत्मा रूपी बिंदु से निकलकर परमात्मा रूपी विश्वात्मा रूपी बिंदु में जा रही है और विश्वात्मा रूपी बिंदु से निकलकर शरीर आत्मा रूपी बिंदु में वापस आ रही। इस सांस के जाने और आने में श्री क्लीम शौ, श्री क्लीम शौ, श्री क्लीम शौ, श्री क्लीम शौ। इस प्रकार अपने आप को उस बिंदु में महसूस करेंगे। श्रीमद् भगवद गीता के सातवें अध्याय में ज्ञान विज्ञान योग, जो कुछ भी शरीर के भीतर है तथा जो कुछ भी शरीर के बाहर है उसके बीच के संबंध को, उस रिलेशनशिप को हम ज्ञान कहते हैं और जिस रिलेशनशिप से हमें ईश्वर का पता चले उस रिलेशनशिप को विज्ञान कहते हैं। तो उस विज्ञान रूपी ईश्वर में माँ ललिता देवी जो इस आत्मा और विश्व आत्मा में है उन पे अपने ध्यान को लेकर जाएंगे।
श्री क्लीम सौ मैया सक मना पार्थ योगम युजन मदाश्रया संशय समग्र माम यथा ज्ञासी तृणु सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ ज्ञानम ते हम स विज्ञान मिदम वक्षया मय शेषता यजद ज्ञातवा ने भूयो अन्य ज्ञातव्यम वशिष्यते सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ मनुष्याणाम सहस्त्रेषु कश्चिद्यति सिद्धिये यततामपि सिद्धानां कश्चिन्मां वेत्ति तत्त्वता सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ भूमिरापो अनलो वायु शम मनोबुद्धिरेव च अहंकारिति यम मे भिन्ना प्रकृतिरष्टदा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ अपरयमितस्तवन्यां प्रकृतिं विद्धि मे परां जीवभूतां महाभाव येदं धारते जगत् सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ एतद्यो निनिभूतानि सर्वाणीत्युपधारये अहं कृतस्नस्य जगता प्रभवा प्रलय सदा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ मत परतरं नान्यत् किंचिदस्ति धनंजये मयि सर्वमिदं प्रोक्तं सूत्रे मणिगणा एव सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ रसोऽहं पशु कौन्तेय प्रभास्मि शशि सूर्यो प्रणवा सर्वेदेषु शब्द के पौरुषम निषु सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ पुण्यो गंधा पृथ्वीयां च तेजश्चास्मि विभावसो जीवनम सर्वभूतेषु तपश्चास्मि तपस्विषु सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ बीजमाम सर्वभूतानां विद्धि पाठ सनातनम बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस तेजस्विनामहं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ बलवतां बलम बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्मा विरुद्ध भूतेषु कामोऽस्मि भर्तर्षभा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ ये चैव सात्विका भावा राजस्ताम साश्चये मत एवेति तान विद्धि नातोऽहं तेषु ते मयि सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ त्रिभिर्गुणमयी मय्यैर्भावैर्भिः सर्वमिदं जगत् मोहितं नाभि जानाति मामेभ्यः परं वयं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ दैवी होयशा गुणमयी मम माया दुरत्या मामेव ये प्रपद्यन्ते माया मेतां तरन्ति ते सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ न मां दुष्कृतनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमा माया अपहृत ज्ञाना असुरं भावमाशिता सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ चतुर्विधा भजन्ते मां जना सुकृतनो अर्जुन अर्थो जिज्ञासुरथार्थी ज्ञानी च भर्तर्षभा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ तेषां ज्ञानी नित्ययुक्ता एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानिनो त्यर्थमहं सच मम प्रिया सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ उदारा सर्व एवेते ज्ञानी त्वात्मैवमेमतम आस्थिता सही युक्तात्मा मामेवानुत्तमां गतिं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ बहुनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान मां प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति समात्मा सुदुर्लभा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ कामयस्तस्ते हृत ज्ञान प्रपद्यन्तन्य देवता तम तम नियमास्ताय प्रकृत्या नियता स्वया सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ यो यो याम याम तनुं भक्ता श्रद्धया अर्चितुमिच्छति तस्य तस्याचलां श्रद्धां तामेव विदधाम्यहम् सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ सतया श्रद्धया युक्त सराधनमीते लभते च तथा कामन्मय्यवि तानैतान् सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ अन्तवत्तु फलं तेषां तद्भवत्यल्पमेधसां देवान् देवेजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ अव्यक्तं व्यक्तिमापन्नं मन्यन्ते मां बुद्धये परं भावमजानन्तो ममाव्यं मनुत्तमं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ नाहं प्रकाश सर्वस्य योग माया समावृता मूढ़ोऽयं नाभिजानाति लोको मां जं व्ययं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ वेदाहं समतीतानि वर्तमानानि चार्जुना भविष्याणि च भूतानि मां तु वेद न कश्चन सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ इच्छा द्वय समुत्थेन द्वंद्वमोहेन भारता सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गे यान्ति परन्तपा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ येषां त्वन्तगतं पापं जननां पुण्यकर्मणां ते द्वंद्वमोह निर्मुक्ता भजन्ते मां दृण्वता सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ जरा मरण मोक्षाय मामाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदु कृतस्नमध्यात्मं कर्म चाखिलं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ साधि भूतादि देवं मां साधि यज्ञं च विदु प्रयाण काले अपि च मां ते विदुर्युक्त चेतसा सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ एवं व्यवसितो बुद्ध्या समाधाय मनोहृदि त्यजाप परमं जाप्यं प्राग जन्मन्यु शिक्षितं सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ नमो भगवते तस्मै यत् एतच्चिदात्मकं पुरुषायादि बीजाय परेशाया भी धीमहि सौ क्लीं श्री श्री क्लीं सौ यस्मिन्निदं यतश्चेदं येनेदं या इदं स्वयं योऽस्मात् परम
परस्माच परस्तम प्रपद्ये स्वयं भुवम सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ यम स्वात्मनिदम निजमाय अर्पितम क्वचिद विभातम क्वच तत्तिरोहितम अविद्रक साक्ष्यो भयम तदीक्षते स आत्म मूलो वत माम परात्परा सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ कालेन पंचत्वमितेषु कृतस्नशो लोकेषु पालेषु च सर्वहेतेषु तमस्तदासीद गहनम गंभीरम यस्तस्य पारे विराजते विभु सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ न यस्य देवा ऋषिया पदम विदुर जंतु पुनः कोर हति गंतु मीरितुम यथा नटस्याकृति भिर्विचेष्टितो दुरत्यानुक्रमणा समावतु सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ दिदक्षवो यस्य पदम सुमंगलम विमुक्त संगा मुनिया सुसादवा चरन्ते लोकव्रतम व्रणम वने भूतात्म भूता सूरदा समे गति सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ न विद्यते यस्य न जन्म कर्म वा न नाम रूपे गुण दोष एव वा तथापि लोकाप्य संभवाय या स्वमाय या तान्यनुकाल मृच्छति सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ तस्मै नमः परेशाय ब्राह्मणे अनंत शक्तये अरूपाय रूपाय ना नमः आश्चर्य कर्मणे सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ नमः आत्म प्रदीपाय साक्षणे परमात्मने नमो गिराम विदुराय मनश्चेत सामपि सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ सत्वेन प्रतिलभ्याय नैष्कर्म्येण विपश्चिता नमः कैवल्यनाथाय निर्वाण सुख संविदे सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ नमः क्षांताय घोराय मूढ़ाय गुणधर्मणे निर्विशेषाय साम्याय नमो ज्ञान घनाय च सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ क्षेत्रज्ञाय नमस्तुभ्यम सर्वाध्यक्षाय साक्षणे पुरुषाय आत्म मूलाय मूल प्रकृति नमः सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ सर्वेन्द्रिय गुण दृष्टे सर्व प्रत्यय हेतवे अस्ताच्छाय योगताय सदा भाषाय ते नमः सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ नमो नमस्ते खिल कारणाय निष्कारणाय अद्भुत कारणाय सर्वाग मानवाय महानवाय नमोपवर्गाय परायणाय सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ गुणारड़िच्छिन्न चिदुष्मपाय तत्क्षोभ विस्फूर्जित मानसाय नैष्कर्म भावेन विवर्जित आगम स्वयं प्रकाशाय नमस्करोमि सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ माद्रिक प्रपन्न पशुपाश विमोक्षणाय मुक्ताय भूरि करुणाय नमोल्याय स्वांशेन सर्व तनून भृन मनसी प्रतीत प्रत्यग दृशे भगवते बृहते नमस्ते सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ आत्मात्म जाप्त ग्रह वित्त जनेशु सक्तेर दुष प्रापणाय गुण संग विवर्जिताय मुक्तात्म भी स्वहृदय परिभाविताय ज्ञानात्मने भगवते नमः ईश्वराय सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ यम धर्म कामार्थ विमुक्ति कामा भजंत इष्टाम गतिमाप्नुवन्ति किं त्वा शिशो रात्यपि देमव्यम करोतु मेद भृद्यो विमोक्षण सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ एकांतिनो यस्य न कंचनार्थ वाचन्ति ये वै भगवत प्रपन्ना अत्यद्भुतम तच्चरितम सुमंगलम गायंत आनंद समुद्र मग्ना सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ तमक्षरम ब्रह्म परम्परेश अव्यक्ता माध्यात्मिक योग गम्यम अतीन्द्रियम सूक्ष्मवाति दूर मनंत माध्यम परिपूर्ण मीडे सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ यस्य ब्रह्मादयो देवा वेदा लोकाश्चराचरा नाम रूप विवेदेन फलगव्य च कल्याकृता सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ यथार्चिशोग्ने सवितुर्गवस्तयो निर्यान्ति संयान तथा यतोयम गुण संप्रवाहो बुद्धिर्मना खानी शरीर सर्गा सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ सवय न देवासुर मर्त्य तिर्यग न स्त्री न षंडो न पुमान न जंतु नायम गुण कर्म न सन्न चासन निषेध शेषो जयता दशेष सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ जिजिविषे न मिहा मुया की मंत्र बहिश्चता चावृत ये भयो न्या इच्छामि कालेन न यस्य विप्लव तस्यात्म लोकावरण से मोक्षम सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ सोहम विश्व सिजम विश्वम विषम विश्व वेदसम विश्वात्मानमजम ब्रह्म प्रणतोमस्मि परम पदम सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ योग रंदित कर्माणो हृदय योग विभाविते योगिनो यम प्रपश्यन्ति योगेशम तम नतोस्म्यम सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ नमो नमस्तुभ्यम सह्यवेग शक्ति त्रयाखिल धी गुणाय प्रपन्न पालाय दुरंत शक्ते कदिन्द्रियाणा मन वापर वर्तमने सौ क्लीम श्री श्री क्लीम सौ नायम वेद स्वामात्मानम यच्छक्त्या हंदिया हतम
तम दुरत्य महात्मयम भगवंत मितोस्म्यम शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ एवं गजेन्द्र मुपवर्णित तन्निर्विशेषम ब्रह्माद्यो विविध लिंग विदाभिमाना नयते यदोपसृपुनिर्खिलात्मकवात् तत्राखिलमर्मयो हरिराविरासीत् शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ तम तद्वदात्ममुपलभ्य जगन्निवासा स्तोत्रम निशम्य द्विजय संस्तुवदी छंदोमयेन गरुणेन समूहमानश्चक्रायुधो भ्यगमदाशु यतो गजेन्द्र शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ सोऽन्तरनरसरस्युरुबलेन गृहीत आर्तो दृष्ट्वा गरुत्मति हरिं ख उपातचक्रम् उत्क्षिप्य साम्बुजकरम् गिर्माकृच्छा नारायणा खिलगुरो भगवन् नमस्ते शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ तम वीक्ष्य पीडित मजा सहसावतीर्य संग्राहमाशु सरसा कृप्योज्वहार ग्रहाद विपाटित मुखादरिणा गजेन्द्रम सपश्यताम हरि मुमुच दुरिस्त्रयाणाम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ मय्यासक्त मना पार्थ योगम युजन्मदाश्रया संशयम समग्रम माम यथा ज्ञास्यति तच्छृणु शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ ज्ञानम ते हम सविज्ञानमिदं वक्ष्यामि शेषता यद्ज्ञात्वा ने भूयो अन्य ज्ञातव्यम वशिष्ठते शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चिद्यति सिद्धये यत्तामपि सिद्धानां कश्चिन्मां वेत्ति तत्त्वतः शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ भूमिरापो अनलो वायु खम्मनो बुद्धिरेव च अहंकारित्यं मे भिन्ना प्रकृतिरश्चदा शौक्लीं एतद्यो निनिभूतानि सर्वाणि तुपधारय अहम कृतस्नस्य जगता प्रभवा प्रलयस्तथा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ मत् परतरम नान्यत् किंचिदस्ति धनंजये मयि सर्वमिदं प्रोतम सूत्रे मणिगणाइव शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ रसोऽहं पशु कौन्तेय प्रभास्मि शशि सूर्यो प्रणवा सर्ववेदेषु शब्दखे पौरुषम निषु शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ पुण्यो गंधा पृथ्वीयां च तेजश्चास्मि विभावसो जीवनम सर्वभूतेषु तपश्चास्मि तपस्विषु शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ बीजम्मां सर्वभूतानां विद्धि पाठ सनातनम बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस तेजस्वी नामहं शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ बलं बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्माविरुद्ध भूतेषु कामोऽस्मि भर्तर्षभा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ ये चैव सात्विका भाव राजस्ताम सास्ये मत एवेति तान विद्धि ना तो हम तेषु ते मयि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ त्रिभिर्गुणमयैर भावैर्भि सर्वमिदं जगत मोहितं नाभि जानाति मामेभ्य परम व्यय शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ देवी होयशा गुणमयी मम माया दुरुत्या मामेव ये प्रपद्यन्ते माया मेतां तरन्ति ते शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमाम दुष्कृतनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमा मायापहरत ज्ञाना आसुरं भावमाशिता शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतनो अर्जुन आर्तो जिज्ञासुर्थार्थी ज्ञानी च भर्तर्षभा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ तेषां ज्ञानी नित्ययुक्ता एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानिनो अत्यर्थमहं सच मम प्रिया शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ उदारा सर्व एवेते ज्ञानी तोत्मयमेमतम आस्थिता संयुक्तात्मा मामेवानु तमाम गतिम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ बहुनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेवा सर्वमिति समाहात्मा सुदुर्लभा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ कामयस्ते स्तय हृत ज्ञाना प्रपद्यन्ते अन्य देवता तम तम नियमास्ताय प्रकृत्या नियता स्वया शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यो यो याम याम तनुम भक्ता श्रद्धयार्चितुमिच्छति तस्य तस्याचलाम श्रद्धाम तामे विद्धाम्यम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सतया श्रद्धया युक्त सराधन मीते लभते च तथा कामान्मय्य भी तान ही तान शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ अंतवत्तु फलम तेषाम तद्भवत्यल्प मेधसाम देवान देव यजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ अव्यक्तम व्यक्ति मापन्नम मन्यन्ते माम बुद्धये परम भाव मजानन्तो ममाव्यम मनुत्तमम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नाहम प्रकाश सर्वस्य योगमाया समावृता मूढ़ोऽयम नाभि जानाति लोकुमाम जम्भेऽयम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ वेदां समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याणि च भूतानि मां तु वेद न कश्चन शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ इच्छा द्वय समुत्थेन द्वंद्वमोहेन भारत सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गे यान्ति परन्तप शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ येषां त्वन्तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वंद्वमोहनिर्मुक्ता भजन्ते मां दृण्वता शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ
जरा मरण मोक्षाय मामाशिति यतन्ति ये ते ब्रह्म तदिदु कृतस्नम अध्यात्मम कर्मचाकिलम शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ साधि भूतादि देवम माम साधि यज्ञम च ये विदु प्रयाण काले अपि च माम ते विदुर्युक्त चेतसा शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ एवं व्यवसितो बुद्ध्या समाधाय मनोहृदि तेजा परमं जाप्यं प्राग जन्मन्यु शिक्षितं शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ नमो भगवते तस्मै यते तच्चिदात्मकं पुरुषायादि बीजाय परेशायाभि धीमहि शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ यस्मिन्निदं यतश्चेदं येनेदं याइदं स्वयं योऽस्मात् परस्माच्च परस्ततम् परस्तम् प्रपद्ये स्वयं भुवं शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ या स्वात्मनिदं निजमाय यार्पितम् क्वचिद् विभातम् क्वच तत्तिरोहितम् अविद्रिक् साक्षेभुयम् तदीक्षते स आत्ममूलोवत् मां परात्परा शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ कालेन पञ्चत्वमितेषु कृतस्नशो लोकेषु पालेषु च सर्वहेतेषु तमस्तदासीद् गगनं गंभीरं यस्तस्य पारे विराजते विभु शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ न यस्य देवा ऋष्या पदं विदुर जन्तु पुनः कोहर्हति गन्तुर्मीरितुं यथा नटस्याकृतिभिर्विचेष्टितो दुरत्तयानुक्रमणा समावतु शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ दृदक्षवो यस्य पदं सुमंगलं विमुक्त संगा मुन्या सुसाध्वा चरन्ते लोकव्रतमवरणं वने भूतात्मभूता सूर्यदा समे गति शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ न विद्यते यस्य न जन्म कर्म वा न नाम रूप रूपे गुणदोष एव वा तथापि लोकाप्य संभवाय या स्वमाय या तान्यनुकाल मृच्छति शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ तस्मै नमः परेशाय ब्रह्मणे नन्तशक्ते अरूपायो रूपाय नमः आश्चर्य कर्मणे शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमात्म प्रदीपाय साक्षणे परमात्मने नमो गिराम विदुराय मनश्चेतसामपि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सत्वेन प्रतिलभ्याय नैष्कर्म्येण विपश्चिता नमः कैवल्यनाथाय निर्वाण सुख संविदे शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमः शांताय घोराय मूढ़ाय गुणधर्मिणे निर्विशेषाय सामनाय नमो ज्ञान गणाय च शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ क्षेत्रज्ञाय नमस्तुभ्यं सर्वाध्यक्षाय साक्षिणे पुरुषायात्ममूलाय मूल प्रकृते नमः शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सर्वेन्द्रिय गुण दृष्टे सर्व प्रत्यय हेतवे अस्ताच्छाया योगताय सदा भासाय ते नमः शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमो नमस्ते खिल कारणाय निष्कारण्याद्भुत कारणाय सर्वागमानमाय महार्णवाय नमोपवर्गाय परायणाय शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ गुणारणिच्छन चिदूष्मपाय तक्षोभ विस्फूर्जित मानसाय नैष्कर्म्य भावेन विवर्जितागम स्वयं प्रकाशाय नमस्करोमि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ माद्रिक प्रपन्न पशुपाश विमोक्षणाय मुक्ताय भूरि करुणाय नमोल्याय स्वांछेन सर्व तन्नु भृन मनसि प्रतीत प्रत्यग दृशे भगवते बृहते नमस्ते शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ आत्मात्म जाप्त ग्रह वित्त जनेशु सक्तय दुष्प्रापणाय गुणसंग विवर्जिताय मुक्तात्म भी स्वहृदय परिभाविताय ज्ञानात्मने भगवते नमः ईश्वराय शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यम धर्म कामार्थ विमुक्ति कामा भजंत इष्टाम गतिमाप्नुवन्ति किं त्वा शिशो रात्यपि देहमव्यम करोति भेद मेद वृद्धियो विमोक्षणम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ एकांतिनो यस्य न कंचनार्थ वाचन्ति ये वै भगवत प्रपन्ना अत्युद्भुतम तच्चरितम सुमंगलम गायंत आनंद समुद्र मग्ना शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ तमक्षरम ब्रह्म परम परेशम अव्यक्त माध्यात्मिक योग गम्यम अतीन्द्रियम सूक्ष्मेवाति दूर मनंत माध्यम परिपूर्ण मीडे शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यस्य ब्रह्मादियो देवा वेदा लोकाश्चराचरा नाम रूप विभेदेन फलगव्य च कल्याकृता शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यथार्चिशो अग्ने सवितुर्गभस्तयो निर्यान्ति संयान्त्य सकृत स्वारोचिषा तथा यतो यम गुण संप्रवाहो बुद्धिर्मना खानि शरीर सर्गा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सवै न देवासुर मर्त्य तिर्यगम न स्त्री न छंडो न पुमान न जंतु नायम गुण कर्म न सन्न चासन निषेध शेषो जयता दशेष शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ जिजविषे नामिहा मुया की मंत्र बहिश्चावृत ये भयोन्या इच्छामि काले न यस्य विप्लव तस्यात्मलोक का वर्णास्य मोक्षम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सोहम विश्व सिजम विश्वम विश्वम विश्ववेदसम विश्वात्मानमजम ब्रह्मण पर ब्रह्म प्रणतोमस्मि परम पदम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ योग रंदित कर्माणो हृदि योग विभाविते योगिनो यम प्रपश्यन्ति योगेशम तम नतोस्म्यम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमो नमस्तुभ्यम सह्यवेग शक्ति त्रयाखिलदि गुणाय प्रपन्न पालाय दुरंत शक्ते कदिंद्रियाणा मनवाप्य वर्तमने शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नायम वेद स्वयं
सोमात्मानं यच्छक्त्या हन्द्याहतं तं दुरत्या महात्मयं भगवन्ति मितोऽस्मयं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ एवं गजेन्द्रमुपवर्णित निर्विशेषं ब्रह्मादियो विविध लिंग विदाभिमाना नैते यदोपस श्री पुरनिखिलात्मकत्वात् तत्राखिला मर्मयो हरिरा विरासीत शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ तं तद्वदार्थमुपलभ्य जगन्निवासा स्तोत्रं निशम्य द्विजे स संस्तुद्वद्भि छंदोमयेन गरुणेन समूयमानश्चक्रायुधो भी गमदाशु यतो गजेन्द्र शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ सोऽन्तर सरस्योरुबलेन गृहीत आर्तो दृष्ट्वा गरुत्मति हरिं ख उपात चक्रम उच्छिप्य सांबुजकरम गिरमा कृच्छा नारायणाखिल गुरो भगवन नमस्ते शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ तम वीक्षय पीड़ित मजा सहसावतीर्यम सग्राहमाशु सरसा कृपयो जहारा ग्रहाद विपाटित मुखादरिडा गजेन्द्रम संपश्यताम हरीर मुमुच दुरस्त्रियाणाम शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ मय्यासक्त मना पार्थियोगम युजुन मदाश्रय असंचम समग्रम माम यथा ज्ञास्यति तृष्णु शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ ज्ञानम तेहम सविज्ञानमिदं वक्ष्यामि शेषता यद् ज्ञात्वा नेभूयोऽन्य ज्ञातव्यं वशिष्यते शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ मनुष्याणां सहस्तेषु कश्चिद् व्यति सिद्धये यत्तामपि सिद्धानां कश्चिन् मां वेत्ति तत्पता शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ भूमिरापो अनलो वायु खं मनोबुद्धिरेव च अहंकार इत्यं मे भिन्ना प्रकृतिरश्चदा शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ परे मृतस्तवन्यां प्रकृतिं विद्धि मे परां जीव भूतां महाभाव ययेदं धारयते जगत् शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ एतद्योनिभूतानि सर्वाणि तुप्तारये अहं कृतस्नस्य जगता प्रभवा प्रलयस्तथा शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ मत् परतरं नान्यत् किञ्चिदस्ति धनंजये मयि सर्वमिदं प्रोतं सूत्रे मणिगणा एव शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ रसो हम पशु कौन्ते प्रभास्मि शशि सूर्यो प्रणवा सर्वेदेषु शब्द शिखे पौरुषं निषु शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ पुण्यो गंध पृथ्वीयां च तेजस्यास्मि विभावसो जीवनम सर्वभूतेषु तपस्यास्मि तपस्विषु शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ बीजं मां सर्वभूतानां विद्धिपाठ सनातनम बुद्धिर्बुद्धिमतामस्मि तेजस्तेजस्विनामहं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ बलं बलवतां चाहं कामराग विवर्जितं धर्मा विरुद्ध भूतेषु कामोऽस्मि भरतर्षभा शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ ये चैव सात्विका भावा राजस्तामसाश्चे मत् एवेति तान् विद्धि नातोऽहं तेषु ते मयि शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ त्रिभिर्गुणमयैर्भावैर्भि सर्वमिदं जगत् मोहितं नाभिजानाति मामेभ्य परं व्यं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ देवी हुएषा गुणमयी मम माया दुरुत्या मामेव ये प्रपद्यन्ते माया मेतां तरन्ति ते शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमाम दुष्कृतनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमा माया पहरत ज्ञानासुरं भावमाश्यता शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतनो अर्जुन आर्तो जिज्ञासुरथार्थी ज्ञानी च भरतर्षभा शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ तेषां ज्ञानी नित्ययुक्ता एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानिनोत्यर्थमहं सच मम प्रिय शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ उदारा सर्व एवेति ज्ञानी त्वात्मैव तम आस्थिता संयुक्तात्मा मामेवानुत्तमां गतिं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ बहुनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान् मां प्रपद्यते वासुदेवा सर्वमिति समात्मा सुदुर्लभा शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ कामस्तैस्तैहृत ज्ञाना प्रपद्यन्तन्य देवता तम तम नियमास्ताय प्रकृत्या नियता स्वया शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ यो यो याम याम तनुं भक्ता श्रद्धयार्चितुमिच्छति तस्य तस्याचलां श्रद्धां तामेव विदधाम्यं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ सा तया श्रद्धया युक्त राधनमीते लभते च तथा कामन्मय्य वीतानैतान् शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ अंतवत्तु फलम तेषां तद्भवत्यल्प मेधसां देवान् देव यजो यान्ति मद्भक्ता यान्ति मामपि शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ अव्यक्तं व्यक्तिमापन्नं मन्यन्ते मां बुद्धये परं भाव मजानन्तो ममाव्यं मनुत्तमं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ नाहं प्रकाश सर्वस्य योग माया समावृता मूढ़ोऽयं नाभिजानाति लोको मां जम्वयं शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ वेदाहं समतीतानि वर्तमानानि चार्जुन भविष्याणि च भूतानि मां तु वेद न कश्चन शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ इच्छा द्वे समुत्थेन द्वंद्व मोहेन भारता सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गयान्ति परंतप शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ येषां त्वंतगतं पापं जुनानां जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते मां दृढ़वता शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ जरा मरण मोक्षाय मामाश्रित यतन्ति ये ते ब्रह्म तदिदु कृतस्नम अध्यात्मं कर्म चाकिलम शौक्लीं श्री श्री क्लीं शौ
जरा मरण मोक्षाय मामाशते तदीय ते ब्रह्म तदुकृतस्तम अध्यात्मम कर्म चाखिलम शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ साधि भूतादि देवम माम साधि यज्ञम चये विदु प्रयाण काले पी च माम ते विदुर्युक्त चेतसा शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ एवं व्यवसितो बुद्ध्या समाधाय मनोहृदि च जाप परमम जाप्यम प्राग जन्मन्यु शिक्षितम शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ नमो भगवते तस्मै यते तच्चिदात्मकं पुरुषायादि बीजाय परेशायाभि धीमहि शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ यस्मिन्निदं यतश्चेदं येनेदं याइदं स्वयं योऽस्मात् परस्माच्च परस्ततम् प्रपद्ये स्वयं भुवं शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ या स्वात्ममनिदं निजमायार्पितं क्वचिद् विभातं क्वं च तत्तिरोहितम् अविद्रुक् साक्ष्युभयं तदीक्षते स आत्ममूलोवत् मां परात्परा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ कालेन पञ्चत्वमितेषु कृतस्नशो लोकेषु पालेषु च सर्वहेतेषु तमस्तदासीद् गहनं गम्भीरम् यस्तस्य पारे विविराजते विभू शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ न तस्य देवा ऋषिया पदम विदुर जन्तु पुना कोर हति गन्तु मिरितुम यथा नटस्या कृति भीर विचेष्टितो दुरत्यानुक्रमणा समावतु शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ दिदक्षवो यस्य पदम सुमंगलम विमुक्त संगा मुनिया सुसाधवा चरन्ते लोकव्रतम व्रणम वने भूतात्म भूता सूर्यद समय गति शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ न विद्यते यस्य न जन्म कर्म वा न नाम रूपे गुणदोषे एव वा तथापि लोकाप्य संभवाय या स्वमाया तान्यनुकाल मृच्छति शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नम आत्म प्रदीपाय साक्षिणे परमात्मने नमो गिराम विदुराय मनश्चेतसामपि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सत्वेन प्रतिलभ्याय नैष्कर्मेण विपश्चिता नमः कैवल्यनाथाय निर्वाण सुख संविदे शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमः शांताय घोराय मूढ़ाय गुणधर्मिणे निर्विशेषाय सामनाय नमो ज्ञान गणाय च शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ क्षेत्रज्ञाय नमस्तुभ्यं सर्वाध्यक्षाय साक्षिणे पुरुषाय आत्ममूलाय मूल प्रकृतये नमः शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सर्वेन्द्रिय गुणदृष्टे सर्व प्रत्यय हेतवे असत्ताच्छाया योक्ताय सदा भासाय ते नमः शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ नमो नमस्ते खिल कारणाय निष्कारण अद्भुत कारणाय सर्वाग मान माय महानवाय नमोपवर्गाय परायणाय शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ गुणारणिच्छन्न चिदूष्म पाय तत्शोभ विस्फूर्जित मानसाय नैष्कर्म्य भावेन विवर्जितागम स्वयं प्रकाशाय नमस्करोमि शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ मादृक प्रपन्न पशुपाश माद्रिक प्रपन्न पशुपाश विमोक्षणाय मुक्ताय भूरि करुणाय नमोल्याय स्वांशे न सर्व तनु ब्रन मनसी प्रतीत प्रत्यक दृशे भगवते ब्रहते नमस्ते शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ आत्मात्म जाप्त ग्रह वित्त जनेशु सक्ते दुष्प्रापणाय गुणसंग विवर्जिताय मुक्तात्म भी स्व हृदय परिभाविताय ज्ञानात्मने भगवते नमः ईश्वराय शौ क्लीम श्री श्री क्लीम शौ यम धर्म कामार्थ विमुक्ति कामा भजन्ते इष्टाम गतिम आप्नुवन्ति किम त्वां शिशो रात्यपि देहमव्यम करोतु मेद भृद्यो विमोक्षणम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ एकांतिनो यस्य न कंचनार्थम वांछन्ति ये वै भगवत प्रपन्ना अत्यद्भुतम तच्चरितम सुमंगलम गायन्त आनंद समुद्र मग्ना शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ तमक्षरम ब्रह्म परम परेशम अव्यक्तम आध्यात्मिक योग गम्यम मतीन्द्रियम सूक्ष्मिवाति दूर मनंत माध्यम परिपूर्ण मीडे शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यस्य ब्रह्मादियो देवा वेदा लोकाश्चराचरा नाम रूप विभेदेन फलगव्य च कल्याकृता शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ यथार्चिशो अग्ने सवितुर्गभस्तयो निर्यान्ति संयन्त्या सकृत स्वारोचिषा तथा यतोयम गुण संप्रवाहो बुद्धिर्मना खानी शरीर सर्गा शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सवे न देवा सुर मर्त्य तिर्यगम न स्त्री न षंडो न पुमान न जंतु नायम गुण कर्म न सन्न चासन निषेध शेषो जयता दशेष शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ जिजिविषे नाम इहा मुया किम मंत्र बहिश्चावृत ये भय योन्या इच्छामि कालेन न यस्य विप्लव तस्यात्मलोक वर्णस्य मोक्षम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ सोहम विश्वसिजम विश्व विश्वम विश्वम विश्ववेदसम विश्वात्मानमजम ब्रह्म प्रणतोऽस्मि परम पदम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ योगरंदित कर्माणो हृदि योग विभाविते योगिनो यम प्रपश्यन्ति योगेशम तम नतोस्म्यहम शौ क्लीं श्री श्री क्लीं शौ
नमो नमस्तुभ्यं सह्य वेगा शक्ति त्रया अखिल धी गुणाय प्रपन्न पालाय। दुरंत शक्ते कदिंद्रियाणाम अन्वाप्य वर्तमने शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ नायम वेद स्वमात्मानम यच्छक्त्या हंदिया हतम तम दुरत्य महात्मयम भगवंत मिता मितोस्म्यम शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ एवं गजेंद्र मुपवर्णित निर्विशेषम ब्रह्मादियो विविध लिंग भिदाभिमाना नैते यदो पसस्रीपुर्निखिलात्मकत्वात् तत्राखिला मर्मयो हरिरवा विरासीत शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ तम तद्वदार्थ मुपलब्धे जगन्निवासा स्तोत्रम निशम्य द्विजय सह संस्तुद्वद्भि छंदोमयेन गरुणेन समूयमाना चक्रायुधोभ्य गमदाशु यतो गजेन्द्र शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ सोंतर तरस्यरु सरस्यु रूबलेन गृहित आर्तो दृष्ट्वा गरुत्मति हरिम ख उपात चक्रम उच्छिप्य सांबुज करम गिरमा कृच्छा नारायणाखिल गुरो भगवन नमस्ते शौक्लीम श्री श्री क्लीम शौ तम वीक्षे पीड़ित मजा सहसावतीर्यम सग्रह माशु सरसा कृपियो जहारा ग्रहाद विपाटित मुखादरिणा गजेन्द्रम संपशताम हरिमुच दुरस्त्रेयाणाम शौ क्लीम श्री। लक्ष्मी कृष्ण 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 लक्ष्मी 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 राम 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 लक्ष्मी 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 कृष्ण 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 लक्ष्मी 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 राम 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 लक्ष्मी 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 अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्माहम परम पदम लक्ष्मी लक्ष्मी अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्माहम परम पदम लक्ष्मी लक्ष्मी अहम ब्रह्म परम धाम ब्रह्माहम परम पदम लक्ष्मी। ज्ञत श्री ज्ञत ह्री ज्ञत्र क्ली तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् वेद गर्भे भगवती स्वाहा। ज्ञत श्री ज्ञत ह्री ज्ञत्र क्ली तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् वेद गर्भे भगवती स्वाहा। त्वलक्ष्मी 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 त्वलक्ष्मी
अपने दोनों हाथों को रब करके अपनी आंखों से लग अपने दोनों हाथों को रब करके अपनी आंखों से लगाएं। जी डॉक्टर साहब, प्रणाम सर। तो शुरू शुरू दस काफी एनर्जी का है, तो काफी हैवी एनर्जी है, भारीपन था, पर आज हमने वैक्सीनेशन करवाई थी तो मुझे लगता है मैं आज ना शुरू में ही काफी चला नींद में चला गया था। शुरू में ही क्या हुआ था? नींद में चला गया था। अच्छा, ओके, बिल्कुल नहीं मुझे पता क्या हुआ था। अब सर, अगर आपने वैक्सीनेशन कराया ना, तो आप अपनी क्लीनिंग बहुत करना अगले कुछ दिन, मतलब ये एक महीना जो है जी, आप और मैम, क्योंकि अभी दूसरा रिपीट वैक्सीन होगा ना। हाँ जी। तो उसमें शायद 20-25 दिन का बीच में गैप होता है, शायद 4 वीक्स। 4 वीक्स। हाँ जी। तो आपको ना अपनी क्लीनिंग बहुत ज्यादा करिएगा, तो वैक्सीन से रिलेटेड कोई भी साइड इफेक्ट नहीं आएगा। राइट।
बाकी वो नींद में जाने की बात नहीं है, आप परसों भी आप ट्रांस में थे, आज भी आप ट्रांस में थे, मुझे तो आज भी दूसरी बार ही मैंने बोला तो सही है, ये हर तरीके के उसको एनर्जी को काट देगा ऐसा मुझे लगता है। चलिए सर बढ़िया है, अब्सॉर्ब करिए जी। मोहन सर आई थिंक टुडे इट्स लिटिल डिफरेंट, आई थिंक ही वेंट ऑन स्लीप, आई आल्सो वेंट ऑन स्लीप लिटिल लेटर, लिटरली इट वाज वेरी स्मूथ, आई डिडंट नो दैट आई ओके वन विजुअल व्हिच केम, वेरी रेयरली आई डू गेट विजुअल, बट टुडे आई कुड जस्ट विजुलाइज व्हेन इट वाज क्लोज योर आईज एंड देन विजुलाइजिंग व्हेन यू सेड इट इज देयर इन द लॉर्ड महाविष्णु एंड ललिता जी इन द लब्धिकार चक्र ऑफ लॉर्ड महाविष्णु व्हिच इज देयर आउटसाइड यू. Right. That visual became very prominent once we started, the Gita slok started and then the flow started. And after okay. that, total thing was very calm. And today, I mean, actually had some pull in my feet area. So okay. I said, when in the starting, I said, okay, we are talking about pain relief and all that, right? So I said, okay, let it reduce it while it is going, and just went on into slowly observing the chanting and then trying to get into it. I think after some time the pain has come down, it's not gone, but it is, feet is far better, and in between, it was a deep sleep type, you know, for about okay. till you stopped and then finally said, okay, went in meditation. After that, suddenly it realized, okay, I think went somewhere. I think that's a fairly deep hit. So could be because you are using a third day or fourth day, I think it's hitting you in some other area. Right. Aur वैसे भी sir, ये जो आपने feet related pain जो बोला ना, it is somewhat connected with future fears. तो जब कभी वो उस तरीके का कोई एक थॉट ऑफ एंजाइटी आया होगा जो जिसकी वजह से पैरों में दर्द हुआ तो आप थोड़ा सा जो है प्राणायाम करते हुए ना अपने अनाहत चक्र को थोड़ा सा पावर देंगे तो अनाहत चक्र इज कनेक्टेड विद योर आईज एज वेल एज फीट तो वो इमिडिएटली वो पेन चला जाएगा. थैंक यू. तो दैट वे हाँ उसको आप कर लीजिएगा, नहीं तो मॉर्निंग में भी अगर रहे तो एक दफे फिर आप डॉक्टर आरती से बात कर लीजिएगा. She'll okay. do the healing. वो पेन चला जाएगा उसमें कोई ऐसा. थैंक यू. या विल डू जी. थैंक यू सर. थैंक यू जी. नीरू मैम आज एकदम आपका रिदमिक था जी और उसमें इतना मजा आया कि वो सुनते सुनते ऐसे ही थोड़ा ड्राउजीनेस जैसा लगा, एकदम शांति. मैं थक गया था, मैं मतलब मुझसे वो थर्ड टाइम के बाद फोर्थ टाइम बोला ही नहीं जा रहा था मैंने, जबकि पानी भी पास में रखा बट वो मैं फ्लो नहीं बना पाया तो मैंने कहा अच्छा आज नहीं करूंगा कल करूंगा फिर से कोशिश. तो उसकी वजह से आज मुझे थोड़ा सा थ्रोट में इरिटेशन सा हो रहा था तो मुझे लगा कि मतलब कहीं कुछ गड़बड़ है तो फिर मैंने जिद नहीं करी कि नहीं मैं पांच ही करूंगा या कुछ, मैंने कहा आई सेड ओके मैं कल कर लूंगा, कोई ऐसा वो नहीं है. बट इसको ये जो पार्ट हो रहा है इसको जब भी हम अपनी ऑब्जर्व करेंगे एनर्जी के तौर पे ना तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमें होल्ड कर रही हैं वो कटनी शुरू होती है, विच इज द बेस्ट पार्ट अबाउट इट. मतलब हमारे को कोई चीज वॉट एवर इज होल्डिंग अस बैक दैट गेट्स रिलीज्ड आफ्टर दिस चैंटिंग दी ये सातवां अध्याय या गरुड़ का ये जो गजेंद्र मोक्ष पार्ट. तो इसमें वो वाला पार्ट है. बढ़िया है जी, ऑब्जर्व करिए.